Hello students, I am back again with my new video. Before starting, kindly subscribe my channel and do press the bell icon for further updates. I request to see the before parts, so you can link out these parts. This is part 6 of theory of demand. Ka. So let's start. Now coming to the basic law of economics, which is law of demand. Now as per this law, there is inverse relationship between price and of the commodity and the quantity. मतलब अगर आप ये table schedule से समझे, जैसे price decrease होगा, quantity demanded क्या हो जाएगी? Increase हो जाएगी. Now this is the very basic law, but this law is incomplete अगर आप ये statement नहीं लिखोगे while other things remaining constant. Now what are the other things? Other things, वो सारे other determinants हैं जो हमने पिछले वाले lectures में पढ़े थे. So whenever you are writing the law of demand in the examination also, do write there is an inverse relationship between price and quantity. But please ये जरूर mention करो कि आपकी जो other things हैं वो क्या हैं, constant है. And also explain this law with the tabular presentation. And this is the table. उसमें आप price ले सकते हैं and ये दिखाइए कि price fall हो रहा है और quantity increase हो रही है. This is the very basic law. अगर इसका diagrammatic presentation पे जाओगे तो वही आप x-axis और y-axis पे ले लीजिए. This is your y-axis and this is your x-axis. Now demand curve is negatively sloped. So here DD. Take price on y-axis and quantity on x-axis. Similarly, it will show the negative relationship between price and quantity. Now, moving further, why demand curve slopes downwards? What is the reason why it slopes downwards? सबसे पहला reason है law of diminishing marginal utility का. हम मैंने पहले lectures में DUM का law समझाया, फिर भी समझा देता हूँ. As per this law, consumer's marginal utility decreases with the additional unit of consumption. मतलब जैसे जैसे हम consumption बढ़ाते जाएंगे तो क्या होगा, आपकी marginal utility जो यहाँ पे MUX वो क्या होता है, fall होता है. अब this is because of the law of diminishing marginal utility. पर जब consumer को equilibrium में आना चाहिए तो PX must be equals to MUX. This is the normal condition. और अगर MUX fall हो रहा है, जैसे इसमें देखो, अगर MUX fall होगा तो PX भी fall होगा. Ultimately अगर PX fall हो रहा है, so what will happen? Your QX will increase. So first and foremost basic reason क्या है law of demand? और I can say that why the demand curve is sloping downward. तो सबसे पहला reason आपका क्या है, law of diminishing marginal utility. चलिए आगे पढ़ते हैं. Now coming to second, which is the income effect. Now what is income effect? Suppose आज एक चीज 100 रुपए की है और आपकी income भी 100 रुपए की है. अब आप उस चीज को खरीद रहे हो तो आप उसके कितने यूनिट्स खरीद पा रहे हो, एक, क्योंकि 100 रुपए की चीज हो, मैंने इनकम भी 100 रुपए, तो अल्टीमेटली मैं उस एक ही चीज खरीद पाऊंगा, मींस ओनली वन यूनिट. पर वही अगर उसके प्राइसेस फॉल हो जाए, वही प्राइस उस कमोडिटी का 50 आ जाए, नाउ आप कितने परचेस कर पाओगे आप? सिमिलरली यू कैन नाउ परचेस टू गुड्स, टू यूनिट ऑफ गुड्स. सो बेसिक रीजन इनकम इफेक्ट का है कि अगर प्राइस ऑफ कमोडिटी फॉल होती है, आपकी परचेजिंग पावर इंक्रीज होती है. एंड व्हाट इज द इफेक्ट ऑन क्यूएक्स? एज देयर इज एन इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी बिफोर एज पर द लॉ ऑफ डिमांड. सो अगर पीएक्स फॉलो हो रहा है तो क्वांटिटी क्या होगी, इंक्रीज होगी. नाउ मूविंग फर्दर इज द सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट. नाउ व्हाट इज सब्स्टिट्यूशन? सब्स्टिट्यूशन गुड्स मैंने अपने पहले लेक्चर में समझाया है, काइंडली रेफर दिस. यहाँ पे मैंने जो एग्जाम्पल लिया है वो है टी और कॉफी का. Now, simple example, मान के चलो कि आज price of coffee rise हो जाता है. आज अगर price of coffee rise होता है तो as per the law of demand, quantity of coffee क्या होगी? Fall होगी. Now, what is happening in tea? As tea and coffee are substitute goods. So, अगर price of coffee increase होता है, this will ultimately increase the quantity of tea. Tea के prices में कोई changes नहीं है,
there is a change in price of coffee only, but price of coffee has ultimately changed the demand of tea. Why? Because these two are substitute goods. So substitution effect हो सकता है आपको समझ में आया हो. एक बार वापस technological term में समझते हैं. It refers to substitution of one commodity with other when other commodity becomes relatively cheaper. Now moving further, let us see size of consumer goods. Now, simple, मैंने पहले भी समझाया, जैसे हमारे consumers बढ़ेंगे तो ultimately demand क्या होगी, बढ़ जाएगी. पर एक और चीज, अगर आपका प्राइस ऑफ कमोडिटी फॉल हो रहा है, दिस विल अट्रैक्ट अदर कंज्यूमर्स आल्सो टू कम एंड परचेज इट. सपोज आपका फॉल इन प्राइस ऑफ कमोडिटी हो रहा है, इट विल इंक्रीज योर कंज्यूमर ग्रुप. पहले जो कंज्यूमर्स आपके प्राइस को अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे, अब हो सकता है कि जैसे ही प्राइस फॉल हुआ अब उसे कोई अफोर्ड कर पा रहा है. अल्टीमेटली व्हाट विल हैपन, सपोज फर्स्ट इफेक्ट, इफ प्राइस फॉल हुआ आपका कंज्यूमर ग्रुप क्या हो जाएगा, इंक्रीज, और डिमांड क्या हो जाएगी, अगेन इंक्रीज. सिमिलरली अगर पीएक्स फॉल राइज हो गया तो योर कंज्यूमर ग्रुप डिक्रीज, अल्टीमेटली योर क्वांटिटी विल आल्सो डिक्रीज. नाउ लेट अस सी द नेक्स्ट अल्टरनेटिव यूजेस ऑफ कमोडिटी. एग्जांपल लेते हैं हम मिल्क का या फिर इलेक्ट्रिसिटी का. ये दोनों ऐसी कमोडिटी हैं जो एन नंबर चीजों में यूज होती हैं. मिल्क कैन बी यूज फॉर कर्ड, मिल्क कैन यूज फॉर अदर पर्पसेस. सो अगर उसके प्राइस में जरा सा भी फॉल आता है तो माना कि प्राइस फॉल हो रहा है, लेकिन उसकी अल्टरनेटिव यूजेस इससे ज़्यादा है, इसलिए हम उसकी डिमांड क्या कर रहे हैं, ज़्यादा से इंक्रीज कर पा रहे हैं. जरा सा भी प्राइजेस ऑफ मिल्क में चेंज आता है, बिकॉज इट इज़ दी कमोडिटी विच इज़ बी यूज फॉर मेकिंग ऑफ अदर कमोडिटीज. सो जरा सा भी प्राइस में अगर चेंज आया, सो अल्टीमेटली इट विल बी हेल्पिंग इन गेटिंग मोर क्वान्टिटी. सिमिलरली अब इलेक्ट्रिसिटी, अगर इलेक्ट्रिसिटी के प्राइजेस कम है, हमको पता है इलेक्ट्रिसिटी हर चीज़ में यूज़ हो रही है, सो इंक्रीज इट्स यूज. सो हियर इफ द प्राइस फॉल, अगेन द लॉ ऑफ डिमांड इज सेटिस्फाइड. प्राइस फॉल हुआ, योर क्वान्टिटी इज इंक्रीजिंग. आई कैन से पी एक्स एंड हियर इज यू एक्स. नाउ लेट अस सी द एक्सेप्शंस ऑफ लॉ ऑफ डिमांड. Very important question from both point of view. What are the exceptions of law of demand? जहाँ पे law of demand fail हो जाता है, वहाँ law of demand लगता ही नहीं है. सबसे पहला है given goods. These are highly inferior goods. Normal inferior goods मैं पहले बता चुका हूँ. Inferior goods का क्या होता है? Negative income effect. Means अगर income बढ़ रही है, उनकी demand कम कर. चलो, but their demand rises with the increase in price. Although उनको negative income effect है, लेकिन price effect इसमें क्या हो रहा है? Positive. Question यहाँ पे ये हो रहा है कि price increase हो रहे हैं, तो ultimately quantity भी increase हो रही है. और अगर price decrease हो रहे हैं, तो quantity भी क्या हो रही है? Decrease हो रही है. This is the only question. अब इसको पहले अपने scenario में देखते हैं, which is in the case of jawar and bajra. These are the I can say the cereals which are used by the poverty lines and majorly. So what is happening? अगर उसके prices fall होते हैं, तो क्या richer section इसकी demand बढ़ा देता है क्या? वो तो कहेगा कि अगर इसके prices और कम हो रहे हैं, तो means quality कम होगी, इससे अच्छा है कि हम दूसरे food items पे shift हो जाएं. So although अगर आपके price decrease हो रहे हैं, पर क्या उसकी demand बढ़ी? No. So this is the present scenario. अब ये scenario को पहचाना किसने था? ये पहचाना था सर रॉबर्ट गिफन ने. he was also a well known economist. उसने ये ऑब्जर्वेशन देखी कि जो लो वेज अर्नर्स हैं, व्हाट आर द लो वेज अर्नर्स जिनकी इनकम अच्छी खासी नहीं है, जैसे ही जो ब्रेड है, जैसे यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया है उसका, उस टाइम का, कि ब्रेड के प्राइजेस अगर जैसे ही इंक्रीज होते थे, तो एज पर द लॉ ऑफ डिमांड तो क्वान्टिटी फॉल होनी चाहिए. पर ऐसा उस केस में नहीं हुआ. वहाँ पे क्या हो रहा था कि भले ही आपके प्राइजेस ऑफ ब्रेड इंक्रीज हो रहे थे, पर क्वांटिटी भी इंक्रीज हो रही थी. व्हाई? बिकॉज एट दैट पर्टिकुलर मोमेंट ब्रेड वाज द मेन कंपोनेंट ऑफ योर डाइट. वो शिफ्ट नहीं हो रहे थे उन टाइम पे, ब्रेड वाज द मेन कंपोनेंट. तो इधर इफ द प्राइजेस इंक्रीजिंग, वहाँ पे वो क्वांटिटी नहीं कम कर रहे थे. दिस इज ऑल्सो नोन एज गिफन पैराडॉक्स, विच इज अगेंस्ट द लॉ ऑफ डिमांड. नाउ let us understand the other extensions also. Now see the next is articles of distinction. ऐसे goods हैं जो articles of distinctions create करते हैं, जो society में status कह रहे, suppose diamond, antique paintings, अगर मैं बोलूँ तो iPads,
आईफोन्स, तो ये जो फोन्स हैं, आईपैड्स हैं, इनकी डिमांड कम क्यों नहीं होती? भले उनके प्राइजेस ज़्यादा है, पर इनकी डिमांड अभी भी क्यों ज़्यादा है? बिकॉज दे आर अ स्टेटस ऑफ सिंबल. इवन इफ द प्राइस इज मोर, द क्वान्टिटी विल बी मोर. नाउ कमिंग टू नेक्स्ट, इफ गुड्स आर एक्सपेक्टेड टू बिकम, वर्ड क्या है, एक्सपेक्टेड टू बिकम कॉस्टली. अभी कॉस्टली नहीं हुआ है, मान के चलो कल प्राइजेस ऑफ पेट्रोल बढ़ जाएंगे, तो क्या हो रहा है, प्राइस इंक्रीज हो रहा है. सो कल इंक्रीज होगा लेकिन आज तो इंक्रीज नहीं हुआ, बट वी आर एक्सपेक्टिंग दैट बिकम्स कॉस्टली. सो हम क्या करेंगे, उसके प्रेजेंट प्राइस के देखते हुए उसकी डिमांड बढ़ा देंगे. भले प्राइस अगर हाई हो, अभी भी हमारा अगर लॉ फॉलो करें तो इवन एट हाई प्राइजेस क्या होनी चाहिए, क्वांटिटी कम होनी चाहिए. बट भले प्राइस ज़्यादा है तब भी आपकी क्वांटिटी कम नहीं होगी. क्यों? क्योंकि आपको पता है कि आने वाले कल में तो ये इससे भी ज़्यादा होने वाला है. नाउ फियर ऑफ शॉर्टेज, अगर कंज्यूमर को लगता है कि इन द नियर फ्यूचर देर इज अ शॉर्टेज ऑफ गुड्स, इन जो गुड्स अवेलेबल नहीं होगा, तो अब क्या है, भले उसकी प्राइस ज़्यादा है तब भी कंज्यूमर उसकी डिमांड कम नहीं करेगा, उसकी डिमांड बढ़ा देगा. बिकॉज वो पता है कि इन द नियर फ्यूचर वॉट इज हैपनिंग, उसकी डिमांड खत्म होने वाली. मीन्स फियर ऑफ शॉर्टेज इज देयर, वो गुड ही नहीं रहेगा तो डिमांड कहाँ से रहेगी? सो अल्टीमेटली इवन इफ द प्राइस इज हाई, वो उसकी डिमांड को इंक्रीज करेगा. नेसेसिटीज, नाउ वॉट इज द मीनिंग ऑफ नेसेसिटीज, विच आर द नेसेसिटीज फॉर लाइफ, अगेन यहाँ पे लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा. बिकॉज इवन इफ इट इज द प्राइस इज हाई, आई नीड इट. सपोज टेक द एग्जाम्पल ऑफ मेडिसिंस. अब अगर आपको मेडिसिन खरीदनी है तो अगर उसके प्राइजेस ज़्यादा भी होंगे तो वॉट विल, इवन यू हैव टू परचेज इट. वाई? बिकॉज दे आर द नेसेसिटी ऑफ लाइफ. अब आ जाते हैं इरेशनल जजमेंट में. वेन कंज्यूमर जजेस द क्वालिटी ऑफ गुड्स, अगर उसे लग रहा है कि प्राइस कम है तो अल्टीमेटली उस क्वालिटी भी ऑफ गुड्स भी बहुत कम होगा. सो वॉट विल हैपन, ही विल कंसिडर गुड एज सब स्टैंडर्ड. सो ही विल नॉट इंक्रीज द डिमांड इवन इफ द प्राइस इज गोइंग डाउन. दीज आर द एक्सेप्शंस. थैंक यू फॉर दिस लेक्चर. काइंडली सब्सक्राइब माई चैनल एंड डू प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू कैन गेट फर्दर अपसेट. दिस इज कपिल गोपानी साइनिंग ऑफ.